एक कस्टमर का मेरे पास डेल का लैपटॉप आया था जो पुराना मॉडल है और इसमें टाइम डेट का इश्यू आ रहा था, प्लस इसमें बीप साउंड भी आ रहा था। बीप साउंड और जो टाइम डेट का जो इश्यू आ रहा है वो जनरली बैटरी का होता है, सीमोस बैटरी का। पुराने लैपटॉप ओपन करते टाइम थोड़ा ध्यान रखना होता है क्योंकि इसके पार्ट बहुत थोड़े कच्चे होते हैं, थोड़ा टूटने का डर लगता है। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये बैटरी है, सीमस बैटरी। इसको चेंज करना था। बैटरी इंस्टॉल होने के बाद इसमें थोड़ा डस्ट पार्टीशन होता है, वो साफ करना होता है। जितना हो सके लैपटॉप जितना क्लीन रहेगा उतना मतलब थोड़ा अच्छे से चलेगा। देख सकते हो अभी ना बीप साउंड आया है, ना ही कुछ एरर आया है और टाइम डेट भी कंप्लीट हो चुका है।